है दुनिया की सबसे बड़ी ट्रक जिसका वजन ही 360 टन है और ये ट्रक 500 हाथियों के बराबर है। तो ये ट्रक एक बार में कितना वजन उठा सकता है और ये क्यों बनाया गया है? तो दोस्तों, आज के समय में कैटरपिलर 797 ट्रक को पीछे छोड़ते हुए बेलाज कंपनी द्वारा बनाई गई बेलाज 7,56,710 ट्रक को दुनिया की सबसे बड़ी और शक्तिशाली ट्रक मानी जाती है, जो अपने 360 टन के साथ 4500 टन का वजन एक बार में उठा सकता है। और ट्रक 20 मीटर लंबाई और 9 मीटर चौड़ाई के साथ बिना लोड के 64 किलोमीटर प्रति घंटे और लोड के साथ 40 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड के साथ चलता है, जिसमें 2300 हार्स पावर के 2 इंजन लगे हुए हैं, जो एक दिन में 4500 लीटर डीजल का खपत करती है, जिसका उपयोग खदानों में भारी सामग्री ढोने के लिए किया जाता है।